तो ये देखो कैसे आवाज लगाती है ये। पता है ये क्या बोल रही है? देखो क्या बोल रही है, देखो क्या बोल रही है ये। सिमरन पूछ तो, क्या बोल रही है? काटेगी नहीं, ये मांग रही है कुछ। दे दे इसको थोड़ा सा गुनगुना करके, प्लास्टिक वाली में दियो कोई। देखो ये क्या मांग रही है, ये मांग रही है मिल्क। हट इधर आ। देखो देखो देखो, देखो। ठंडा ही देते, ये ठंडा ही पिएगी लग रहा है। ले पी ले ठंडा ही। देखो ये हमारे घर में दिन में 2-3 चक्कर लगाती है आके। इसको पता है जब इसको कोई नहीं दिखता ना तो ये आवाज लगाती है, मियाऊं मियाऊं करती है। इसका कुछ नाम रख देते हैं हम लोग। क्या नाम रखे इसका? है किटी। किटी, ए किटी, किटी। देख ठंडा दूध है, फ्रिज का रखा हो, कैसे पी रही है। देखो हट भी नहीं रही है, लग रहा भूखी थी। भूखी होती है ना जब ये आवाज लगाती है। आपने देखा होगा ना, कई बार यही हमारे घर पे आती है बस। सोना चली गई तो अब इसका नंबर है। क्या हुआ? क्या पता नहीं क्या सुन रही थी इतनी गौर से। रात में तो लड़ रहे थे ये दो, बिल्ली भी लौटा, पता नहीं कहाँ लड़ रहे थे ये। इतनी जोर से चिल्लाते हैं, डर भी लगता है इन लोग की आवाज़ सुन के तो। ए क्यों चिल्ला रही थी? ए किटी, किटी, ए किटी, किटी, किटी। ले ले इधर देख, इधर देख तेरी फोटो खींच लूं। ले तो कब्बर सी को। रहने दे, चूहे को नहीं मेरे घर में, मत ढूंढ। किटी ले, अब क्या तेरे को चाहिए? खड़े जाओ, ये देखो इसका फेस देखो। ले ले, नहीं क्या देख रही है? क्या हो रहा है इसको? ले आजा, सूरज को ढूंढ रही है। सूरज नींद आ रही है? जा सो जा जाके कहीं पे भी। पूरा आंगन खुला पड़ा है, जा सो जा। देख पूरा आंगन खुला पड़ा है, जा सो जा। ओहो, ओहो, ये देखो अंगड़ाई देखो इसकी। सपोर्ट लेके अंगड़ाई ले रही है। खाट में सपोर्ट लेके अंगड़ाई को ले रही थी। ऊपर जाने का कोई मंजिल वंजिल नहीं है। ले है, पता नहीं कहाँ निकलेगी जाके। वो निकली। इधर आ, इधर आ, झाड़ू लगा रही मैं, इधर आ। ले ये ले, इधर आजा, कोई नहीं है उधर। किट्टी आजा, झाड़ू लगा रही थी मैं तो, आजा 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 आजा। बाहर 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 आजा। मैं अंदर आ गई ना तो तू बाहर आ जाएगी। बता पेट भरा कि नहीं भरा? और चाहिए? और चाहिए? मैं आऊँ बोलेगी तो ही दूंगी। और चाहिए दूध? किट्टी और चाहिए क्या? अब सोना नहीं है तो अब ये रहेगी घर में। ये लो ले, ले इसका तो लग रहा है ज्यादा पेट भर गया है। तो सोना की याद दिला रही है ना। ये तो सोना की याद दिलाने लग गई अपनी हरकतों से। वो भी ऐसे खा पी के जाके बैठ जाती थी। किट्टी ले, फेस तो दिखा दे, ले तेरी फोटो ले। ले कैसी लग रही है ये? देख लिया इसको आप लोगों ने? चैन को नहीं इसती,
पिंक कहाँ जा रही है? चलो भाई दोस्तों, ये तो रही बिल्ली, ये रोज आती है हमारे घर में।